ନାଇଁ ତ ଘର ମେ ଲକଡାଉନରେ କ'ଣ ହୁଏ ଜାଣିଛ କି ନାଇଁ, ଖାଲି ଭଲ ଭଲ ଖାଇବା ବନେଇବା, ଘରେ ବସିକି ଖାଇବା, ଦିସ୍ ଇଜ ନା। ତ ସେଥିପାଇଁ କିଛି କ୍ୟାଲୋରି ବି ଲସ୍ ହେବା ବହୁତ ଜରୁରୀ। দেব তো, ইউ আর ফ্রম ভুবনেশ্বর অ্যাজ ওয়েল। গুড মর্নিং অল, গুড মর্নিং সায়ন্তিকা, শুভলক্ষ্মী, গুড মর্নিং দীপশিখা, স্যার। স্বাগতিকা, তাপস, দেবব্রত। মেনি অফ ইউ হোয়াট আই ফাউন্ড ইজ ওয়ার্কিং প্রফেশনাল, হ্যাঁ না? So, Devavata, you are from Paradip? No, sir, from Antony. What is the weather out there? 19. Rajahmundry? Okay. Rajahmundry. So, that means that would be dry climate. So, dry weather. What are the So Rajahmundry, so there, have you ever visited the Godavari in Rajahmundry? It's like, so that means so much of water, so much of water, so much of water, because there touches the plain, so Barris is there, isn't it? So reservoir, so that's, that look like a huge water body. Yeah. So yesterday we were able to finish Godavari. So what were the facts of Godavari? From where it origins? And it passes through Maharashtra, Telangana, plus so then it touches the plain. Yes. Very good. So this river also called as what as I was talking about also the Britha Ganga. Hana? The Britha Ganga as well. Okay, so this would be a Britha Ganga quasi company, because the river is old river and the largest peninsular river, largest and the longest peninsular river, 1465 kilometer length. So having the tributaries as I was talking about, one on the Venganga, Penganga, then Vardha, then Venganga, then meeting together and making which river? Pranaita, then Indravati also there, then Savri Sileru, these were at what left bank tributaries. Then when we talk about man kaisa hona chahiye, man hamesa maje hona chahiye, matlab manne and manjra, man hamesa maje hona chahiye, hai na? To isliye manne and manjra. So they were the two right bank tributaries. And over manjra, which dam is there? Which dam I was talking about? That was the thing. And having number of dams like Godavari dams, I was talking about Godavari dams. Sorry, that was Polavaram. Sorry, Polavaram, isn't it?
So I was talking about Polavaram, and is a disputed one as well. Hope everybody is aware of the Polavaram dam. Good morning, Trupti, Pupun. So hope good morning to all. So hope everybody is aware of the fact, as yesterday I was also talking about Polavaram project, which is a conflict between Odisha, Chhattisgarh and Andhra Pradesh. So why this is the voice has been raised by Odisha? What exactly the concern Odisha raised out there? Anybody? What is the problem of Odisha? Why they are objecting? So that is why the southern part of Malkangiri, they would be submerged. And recently also, the Andhra Pradesh government, they conducted the panchayat election by giving some sort of bribes to the local people and also extending the help, which was objected by, which was that village? Kotia village. You know, Kotia village panchayat. So that was also in news. So you have to go through this Kotia village issue. Okay, where they conducted the election and the local people also supporting them, isn't it? So that's the problem. So and so that would be the problem, that some region would be submerged, and that will lead to the what displacement of the people. So that's the problem raised by, or I would say concern raised by Odisha government. So what you What Devavrata, what? Okay, don't worry. Okay. So everybody is fine? Yes, sir. Okay. How many hands you are having? Rajasri. So that means you are having. अरे बहुत बढ़िया ना अरे घरे रहुच मतलब मैंने पूरा प्योर अरे तमे रखी दो ना कौन पे देसी अंडा खाइब आ ताठ देसी मांस सब तो खाइब एथरे कौन अछि दिस इज गुड ना एथरे कौन अछि ये तो बहुत भलो कथा है ना सेल्फ डिपेंडेंट हो पार कि पड़ो तुम सेपटे तो एरिया बहुत मयूरभंज तो एरिया रो मैंने अभाव नहीं गोदावरी थी अच्छा ओडिशा रे किसी रिवर पड़े जमी तुमको कहुत लेट्स सालंदी हो जाओ कि किसी ओडिशा रे रिवर फटाफट कह दियो जैसे ओडिशा रे रिवर पढ़े थी मुझे फटाफट कह ओडिशा रिवर्स नहीं नहीं सेम नहीं गोटे साइड रू कहीदेस पूरा नॉर्थ रू साउथ को ओके सो ओडिशा रे कोठी रेडियल पैटर्न देखा जाए काली हम डिस्कस करथिले आ जो पर्टिकुलर हिल गुडा हमें पढ़ी से हिल गुडा टिके मन रखियो है ना So that was like your Salandi is from Meghasani. Salandi river, Kodita river se meet karuchi Salandi. Indravati ta. So Kolab is also there. That is the Singara Hill, Eastern Ghat, Koraput district, Kolab. Godavari, I mean, dekhi sari se Godavari ra tributaries, hai na?
देखिवा जी दैट इज द कल्चरल सिग्निफिकेंस कल्चरल सिग्निफिकेंस होची फर्स्ट जेंति तुमको वृद्ध गंगा वा दक्षिण गंगा को आजे कावीर की भी की दक्षिण गंगा कहंती नाउ द स्क्रीन इज विजिबल टू ऑल is it right now fine okay thank you so this was the map of godavari are mapping boring to laguni kahagu mapping is aruni believe same okay. not only in mapping it will also help you doing your history polity everything you will have that you can develop that current affair you know suppose let's say like Devabhatra was talking about and I was also talking about what Kotia village and Malkangiri so what would be the by the construction that could be your asked maybe asked in your GS paper okay so anywhere they can ask it so this were your Venganga Vardha Venganga then Pranahita and Indravati all these rivers were there so what is the cultural significance of this river cultural significance everybody knows this one that I was talking about Kumbh festival Kumbh Mela koti koti bhi Kumbh Mela kali me koithile 5 ta jagare bhi hai na so like Nasik then it would be Ujjain it would be Haridwar then it would be your what Varanasi Allahabad okay that would be the five region okay recently where Kumbh Mela was organized recently we tomaro jo ha sethi pai it was super spreader so bahar thile tapare ha na तो गोदावरी डिस्प्यूट तुम जानिछो असन ये जो डिस्प्यूट सब को आंसर सॉल्व करा जाए जो इंटर स्टेट वाटर डिस्प्यूट ये को लिस्ट रेसिबो फास्ट देयर इज थ्री लिस्ट पॉलिटिक्स तीनटा लिस्ट होची गोटे सेंट्रल गोटे स्टेट गोटे कॉन्करेंट इज नॉट इट है ना सो देयर इज हाउ मेनी लिस्ट आर देयर इन द सेंटर सेंटर के तरह लिस्ट है जी अरे ट्रिक कैंप भी सुनो 012 फिनिश है ना 16152 सो इंटरेस्टेड ऑलवेज सेंट्रल लिस्ट रेसिबो को थ्रू रेसिबो सेंट्रल लिस्ट इंटरेस्टेड वाटर डिस्प्यूट ऑलवेज इट वुड बी इन सेंट्रल लिस्ट सो ठीक है मुझे गया तुमको एट आउट माने नॉलेज दे दो जी सो दैट वुड बी सेंट्रल लिस्ट एक्सक्लूसिवली no state does not have any role exclusively over the central list and center state jodi interstate water dispute hela whether high court is having jurisdiction or not why because it is central list how dhyan se mane rakho ye central list jogo nu bhul hai jo answer karan ye ethi pai jibo supreme court this is original jurisdiction of supreme court ओरिजिनल जुरिडिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट तमे सेंट्रल लिस्ट कहि कि तहेतर कहबन जे मु कहितली सार कहितले सेंट्रल लिस्ट भूल कर दे आसीबो जेउची ओरिजिनल जुरिडिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट सेथि पई आसीबो को अनुसार सॉल्व करा जबो 1956 इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट एक्ट 1956 वन कोनो इंटरस्टेट वाटर डिस्प्यूट एक्ट अनुसार कोनो करा जबो ट्राइब्यूनल देयर वुड बी ए ट्राइब्यूनल वुड बी कॉन्स्टिट्यूटेड टू सॉल्व ओके द ट्राइब्यूनल वुड बी कॉन्स्टिट्यूटेड to solve the interstate water dispute like your if I simple ask case for questions to all of you which over which river the first tributary was constituted in Odisha Narmada no I am talking about in Odisha let's say Mahanadi was in news because of the dispute between Odisha and Chhattisgarh so over which Odisha river dispute Odisha moved to Supreme Court first time and a tribunal was constituted
Vamsdhara. Okay, so Odisha and Andhra Pradesh. That would be Satyavayam Pachali. Vamsdhara. Is it audible right now? Is it? Vamsdhara is our first river in Odisha where. अरे मु कोन जानी सुनी कर दउ ना कोन देखे माइट वे आई हैव टू चेंज द लैपटॉप अदरवाइज इज लैपटॉप को टे बूस्ट करिया पड़ो नहीं एक्चुअली कौन होती ना से ताको बूस्ट करिया पड़ो आ एबे तो मु कोड़े जाई परी भी नहीं तो देखिया नले अपडेट कर हम ठीक हो जी तो फर्स्ट तुम एटा मन रखो वंशधारा उपरे फर्स्ट हमर जो ट्राइब्यूनल हेतला वंशधारा उपरे जेहेतु रिवर पड़ुचे तो सेति पे मुटिके आईडिया दे दउची हैना देन सेकंड होची तमरो महानदी ना ट्राइब्यूनल केमति कॉन्स्टिट्यूटेड हुए आज प्रोसीजर मु तुमको कहि दउची केमति कॉन्स्टिट्यूटेड हुए एठी कहि दउ यरटा मोर मन पड़ुनि टिके देखि देबा मो खाली मन रखी सेति कि हैना मते सत कथा टू ओडिसा मते मतलब टू बी वेरी ऑनेस्ट आई ऑलवेज मतलब मते बहुत एलर्जी हुए ये नंबर ऑन डेट आई ऑलवेज मतलब हिस्ट्री तो मन रखी देवी किंतु सब मु सब इंपोर्टेंट जिनस मन रखे है ना तो पता नहीं यार मते नंबर भारी डर लगे नंबर सब मन रखा तो मते पता लेंथ हाइट बुझ पड़ ये बहुत ही डिफिकल्ट लगे मते हाँ से फैक्ट गुटा तुम अधिक समय मन रखी पार मान तुम जो कनसेप्ट अच्छे ना अधिक समय मन रखी पार फैक्ट को कते दिन मन रखियो से मु मोर फंडा रे कोन करे मु प्रीलिम पूर्वरु जेतेबेले यूपीएससी प्रीलिम आसे ता पूर्वरु मु सेगुडा पढे जेते तुम्हारो फैक्चुअल डेटा तापर मु भूली जाए तापर मु वर्ष सारा कनसेप्ट रे ध्यान दिए कारण मु जानती सो लेट्स सी How would be the procedure? Procedure is that simple. As everybody aware of the fact that the latest tribunal is constituted over Mahanadi River, and that was the latest, which was the concern raised by Odisha. Now, why Odisha raised the issue? है ना? यह तो river dispute ठीक है और हम कोई भी चीज़ तो हमें कोई भी explain करेंगे ना otherwise I will move ahead. What would be the issue is that just a minute ताकि तमरो रिवर डिस्प्यूट एटलीस्ट तमे जानी परिवो के The screen is visible to all. Yes, sir. Everyone, yes, sir. It should not be like that. That somebody, this is visible for somebody, and rest of is not like this. Because sometimes it's happened like this. So I hope everybody is visible to all. And if it's not visible, you can refresh and ask to me so that I will also from my side I will refresh. So let's say what would be the dispute between Odisha and Chhattisgarh. The main cause is that so Chhattisgarh it was 2000. Okay, so formation of Chhattisgarh. Before that it used to be MP. So I am talking about the basic things. But how exactly that led to the conflict between Odisha and Chhattisgarh? Why it was not before 10 years or 15 years ago? Before 2000 it would be used to be MP. So sorry. It would be MP. So Odisha used to have border with MP. Is it good to all everyone? अरे समझते तो कौन होले तो हमें कोई वायर सा कौन dispute पड़े हमें लगी गले water dispute है ना?
crossing. Yes, sir. So पूरा क्लास तुम कर थी ये तो मैं तो स्टॉप कर ली क्लास पर मैं स्टॉप कर ली पता नहीं यार कौन हो जी देख क्या बोल रहा है ये अपडेट कर दे है ना। सो व्हाट प्रॉब्लम लाइज हियर इज दैट सो यू हैव टू डिमार्केट दिस डेट 2000 बिफोर दैट इट यूज्ड टू बी एमपी और जेहेतु एमपी बहुत बड़ स्टेट थिला तापन जति की रिवर अछि वाटर एनफ थिला न जतर छत्तीसगढ़ हे गला जतर छत्तीसगढ़ नुआ स्टेट हे गला इट स्टार्टेड टू एस्पायर इटसेल्फ छत्तीसगढ़ चला निजो को डेवलप करिया पई अन छत्तीसगढ़ रो छि कोन तुम जानि छ कोल एनफ कोल छि एंड आयरन दिस इज एनफ आयरन इज देयर कोल रे थर्ड पोजीशन असे आयरन रे ऑलमोस्ट इन आयरन आल्सो दिस इज इन फोर्थ पोजीशन फोर्थ और फोर्थ पोजीशन ओके सो दैट इज व्हाई enough mineral resources that then apart from that limestone manganese all these things are also found in Chhattisgarh so industrialization started to heavy industry started to develop in Chhattisgarh what heavy industry so because of industry started to develop in Chhattisgarh karna Chhattisgarh chahe bani jo ko develop kariya pai now even industry jethre develop hela then this they water they need what water they need what water प्लस एग्रीकल्चर एग्रीकल्चर तुम जान लिया आश्चर्य हो छत्तीसगढ़ रे सब हाईएस्ट वैरायटी ऑफ राइस कल्टीवेशन हुए छत्तीसगढ़ बेसिन रे सब हाईएस्ट वैरायटी ऑफ राइस ये इठी कल्टीवेटेड करा जाए छत्तीसगढ़ बेसिन रे है ना। नाउ एग्रीकल्चर बूस्ट अप हैला इंडस्ट्री बूस्ट अप हैला नाउ आउ कोन इंडस्ट्रियलाइजेशन प्लस अर्बनाइजेशन अर्बनाइजेशन सो दैट अर्बनाइजेशन जमती तमे रायगढ़ एबे गोटे इमर्जिंग सिटी हमें कहिबा सॉरी दैट इज रायपुर सॉरी रायपुर रायपुर है ना। तो रायपुर नाउ एबे देखो अर्बनाइजेशन इंडस्ट्रियलाइजेशन एग्रीकल्चर एंड एग्रीकल्चर है ना ये सब डिमांड जेतला पुनी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी भी दरकार तांकु हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी तो तापर एसबे तुमरो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी ये सब पई दरकार वाटर होची मेन रिसोर्स एमान को पई दरकार कोन वाटर सो छत्तीसगढ़ स्टार्टेड टू टैप द रिवर वाटर ऑफ महानदी दे स्टार्टेड टू ध्यान से मन को ये पॉइंट हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी ओके अर्बनाइजेशन दिस सेकंड थर्ड इट वुड बी योर एग्रीकल्चर फोर्थ इट वुड बी आउ एग्रीकल्चर यदि तुम आउ टिके डेप्थ तक कनेक्ट करिया पे चेष्टा करिवो राइस अच्छा राइस होची को प्रकार कल्टीवेशन वाटर इंटेंसिव वाटर कोन इंटेंसिव है ना वाटर इंटेंसिव क्रॉप एटा जानि छ कि नहीं समझते हेउछ वाटर इंटेंसिव दैट मींस आकु अधिक वाटर दरकार तो अब इंडस्ट्री पई जेंति आयरन हे गेला आयरन स्टील इंडस्ट्री पई भी अधिक वाटर दरकार कूलेंट यूज करा जिवो यस सर है ना। देन तमरा हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पई भी दरकार देन कोल इंडस्ट्री दरकार कोन पई कोकिल जो थोड़ा कोकिंग कोल रे कन्वर्ट करा जिवो ना ताकु वाश करा जिवो कोल को ताकु वाश करके कोकिंग कोल रे कन्वर्ट करा जाय then it would be used in iron steel plant bujhi parcha ke nahi sethi pai plus plus tumko kon kara jibo precipitation pai use kara jae jothi thermal power plant thibo taku jo amaro gases goda ko capture kariya pai and dust ko capture kariya pai bhi so mane precipitation karanti to ye sabu pai water required hela hete pai Chhattisgarh kon kala number of dams and reserve ye start kariba structure reservoir jo da है ना। सो रिजर्वायर एंड डैम्स कंस्ट्रक्शन करिबा स्टार्ट करे ना छत्तीसगढ़ जितल कला ओडिसा रो किछि प्रॉब्लम नथिला ये पूरा मु डिटेल रे कहू छी आ तुमको पढियाउ पड़िबनी ये जहां पॉइंट कुछ जस्ट नोट डाउन कर दियो आ किछि करियाउ पड़िबनी तुमको ना छत्तीसगढ़ जितल रिजर्वायर डैम तयारी कला ओडिसा रे सेतले ओडिसा जानिथिले ए कथा एमते नै कि ओडिसा जानि नथला इट वाज आउट ऑफ आवर नॉलेज and they secretly build something it was our knowledge okay ye amar ko 2005 ru 4 ru 7 start kar deithile 2010 jaye am pakare kichhi asubidha nathila kichhi asubidha nathila odisha ko now 2010 pare jethara 2014 hei gala odisha government ko navin babu setabale host ko asile bujhi parcho navin babu to host ko asile ni kana se kebe host re ruanti ni bujhi parcho ki nahi to bujhi parcho so this is my personal comment okay
सो दिस इज नॉट अगेंस्ट द गवर्नमेंट है ना तो से होचंते मस्त लोक तार किछि फरक पड़ेनी कौन होची है ना ये होची तांकर किछि नै से तार मतलब बुक पढ़िले तांकर दिन स्पेंड हो जाए बुक आउ लेखिबारे तांकर ए सबरे किछि नै तांकर जो मिनिस्टर माने अछंती ये माने सब जानी के चुपचाप रहले मिनिस्टर आउ जे से वंते थिले एडमिनिस्ट्रेशन काहे कि ना ओडिसा को एनफ वाटर मिलुथला मानसून ठीक ठाक होउथला बुझि पड़छ के नै ध्यान से सुनबो ए कथा जहां हम कहू छी है ना दिस आर नॉट टू हॉट द सेंटीमेंट्स ऑफ एनीबॉडी तुमको लगे यार बीजेपी रो जदी के पूरा आर्डेंट फॉलोअर थे ना कहबो यार बकवास कर रहे हो क्लास में है ना तो ऐसे कुछ नहीं है सो दिस इज नॉट टू हॉट द सेंटीमेंट्स ऑफ एनीबॉडी ओके आई एम ऑल्सो फैन ऑफ नवीन पटनायक है ना सो टू बी वेरी ऑनेस्ट सो दैट इज व्हाई सो देन व्हाट हैपेंड द पॉइंट इज 2014 को जितला आसला ओडिसा वॉइस रेज कले पिला हमको पानी हमरो कम आसुची 2014 रे एते जोर रे भी ओडिसा कहले नाही 2016 बेलकु ओडिसा को होस आसला महानदी रे वाटर कमी गला रे महानदी रे वाटर त आगुरु कमी थिला ताले तमे एबे काहे की क्वेश्चन करू छो 2016-14 रे काहे क्वेश्चन करू छ आगुरु काहे करू नथलो 15 वर्ष को उडा जाइथलो ना 15 वर्ष मनसून ठीक ठाक थिला ध्यान से सुनिबो मनसून ठीक ठाक थिला जेहेतु मनसून ठीक ठाक थिला तनो वाटर बहुत आसुथला ए माने किछि क्वेश्चन करु नथले बट 16-17 रे कोन हला डेफिशिएंट मनसून बैक टू 2 इयर्स कोन कहलि मु 16-17 बैक टू बैक 2016 2017 बैक टू बैक ड्रॉट कंडीशन देखागला डेफिशिएंट मनसून बिकॉज ऑफ डेफिशिएंट मनसून महानदी रे वाटर फ्लो कोन हेगला रिड्यूस हेगला नाउ दैट कंसर्न द ओडिसा गवर्नमेंट भाबिले अरे एबे तो वाटर कम आसुची दैट मींस मॉनसून एबे ठीक ठाक हेला नाही सेथि पई कंसर्न आसला नाउ दे रेज द क्वेश्चंस बुझ पर चकन नहीं सो दैट मींस मॉनसून रो एठी भी हात अछि डिस्प्यूट हबारे क्लाइमेट रो कारण मॉनसून होची इरिटेंट मॉनसून इरेगुलर मनसून फास्ट हो देख अनसेट ठीक ठाक आम सब बुक पढ़ी कि जून फास्ट विक्रे मनसून आसे समस्त पढ़ी चो बट आज पर्यत तुम के देखु लास्ट 10 years जून फास्ट विक्रे मनसून आसी जून लास्ट विक्रे आसुची जून एंड को आस जुलाई आसुची मनसून दैट मीन्स मनसून डिले होनसेट सो भारीबिलिटी अफ मनसून देन अनसेट अफ मनसून इज अनप्रेडिक्टेबल distribution of monsoon is not even uneven distribution and total amount of rainfall also decreasing plus intensity of rainfall baduchi spreading kami jauchi jaida bihare barsha hotu acha je bihar sukhila padithu bujhi parcha ki nahi so even I have seen many times hana so mu je thara our own class jae to from patia to hana patia re barsha hotu seti ho nau to aidi hotu seti ho nau to these are the what border taku kha je rain border बट दिस आर कॉल्ड एज रेन बॉर्डर ये टर्म्स मन रखिबो तुम कह गोटे जगह वर्षा होती आउ गोटे जगह होनी गोटे जगह देखिबो पूरा गोटे बॉर्डर टाइप रही थी है ना सही एंड तो दिस आर कॉल्ड एज द रेन बॉर्डर सो साधारणतः एबे रेन बॉर्डर बहुत फ्रिक्वेंट हो जाए मुझे कौन कहली रेन बॉर्डर ये बहुत फ्रिक्वेंट व्हाट एग्जैक्टली दिस इज हैपेंड बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट चेंज इज गोइंग ओके as the climate change is going irritant monsoon all this fact so that is why that cause and all this cumulatively that forces Odisha government to raise the voice okay so only dams are not climate also responsible on the top of that Odisha also aspire tumhe jancho aspirant that is what aspirational district hai na so there is a competition among the aspirational districts ke who would be the number one okay so that means now competitive federalism emerged kon kahili mu competitive federalism sabke sath sabke vikas competitive federalism emerged sabke sath sabke vikas kahiban ki polity padhu chundi aji bodhe hala don't worry like that so competitive federalism emerged right now every state aspire to be the number one ओडिशा रे एग्रीकल्चर बढ़िया स्टार्ट है देख ध्यान से दीपटे एमती ना कि ओडिशा रे कमुची ओडिशा रे पॉपुलेशन बढ़ुची ओडिशा डिमांड बढ़ुची ओडिशा चाहती एग्रीकल्चर नंबर वन ओडिशा चाहती इंडस्ट्री बढ़ियापी ओडिशा चाहती ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई करापी है ना ड्रिंकिंग वाटर बाय 2022 एबे सब जदी ओडिशा भी डिमांड बढ़ुची देखला बेलू वाटर कमुची से ओडिशा एबे नाउ रेज द वॉइस ओडिशा रो एबे सेतिपई ओडिशा वॉइस कला तो सब क्यूमुलेटिव फैक्टर बोथ फ्रॉम साइड प्लस क्लाइमेट चेंज ऑल दिस थिंग्स that led to the what raising the voice then I am ye jahi ki pahunchle kouti central government pakare
Now procedure. Ebe dekhiba. Ye causes thila. These were the causes. Ki why exactly the problem raised? Okay, what were the causes? Now procedure to establish the that is what tribunal. First is that you have to go to the center. Any state is having problem with the sharing of water, or if you are like having thought, or if you are having evidence that some sort of state or any state is obstructing the flow of natural flow of river, you can raise the question to the central government. And to whom? Home minister. It must be to home minister, not prime minister. Now you have to go to the home minister and ask them, sir, Chhattisgarh is not releasing that much of water which earlier used to flow into the Odisha. So home minister will say, okay, give me 1 year. Give me 1 year. I will amicably try to find out a middle path. Amicable decision would be taken. Both state would be brought into a single platform. There they would be asked to do something for to ease out the tension amicably. Are you getting my point? Everybody? Sir, what on this point? यार कौन कोई भी ये सात खंड राम अरे मो इथरे वाटर डिस्प्यूटटा कोथरे कहितली ओरिजिनल जुरिडिक्शन ऑफ सुप्रीम कोर्ट आउ जदे लिस्ट कथा कहिबो ताले आसबो सेंट्रल लिस्ट ए ए क्वेश्चन किए पचालो एटा सर सर मो सर विकास सर हां से लेट रे आसी जो नै कि ओ सेथि पई तमे अच्छा ओके ओके डोंट वरी अच्छा अच्छा अरे मो कथा किसी भाई बहन डोंट वरी तो ये तो मतलब क्लास टेक भी इट मस्ट बी सो लिटिल बिट ऑफ व्हाट ह्यूमर हाल यार बोरिंग है जो जे तुम ने कुनी आसीओ को यार पता नहीं है सो बोले इट्स लुकिंग लाइक है व्हाट फियर इज फेस आई एम नॉट हैप आई डोंट लाइक दैट ओके इज इट कंफर्टेबल एवरीबॉडी यस सर ओके लेट्स सी तो होप प्रॉब्लम तुमने बुझी पार्छ सो दैट इज व्हाई यू हैव टू गो टू द सेंट्रल गवर्नमेंट देन होम मिनिस्टर को अप्रोच कला परे अमित शाह को अप्रोच करियो अमित शाह को ठीक अछि सर कहबे कि 1 ईयर गिव 1 ईयर और देयर वुड बी मैक्सिमम 1 ईयर ड्यूरेशन विद इन दैट ड्यूरेशन यू हैव टू फाइंड आउट अ मिडिल पाथ और यू हैव टू ईज आउट द टेंशन एंड फाइंड आउट अ एमिकेबल सॉल्यूशन सो दैट बोथ स्टेट विल बी कोऑपरेट टू ईच अदर If not possible, if not, and 1 year is passed out. If not possible, 1 year is passed out. What I would say passed out. Then the concerned state, that means Odisha is the concerned state, Odisha will approach to the Supreme Court. Now Odisha will approach. You can't directly move to Supreme Court. You have to move for the central government, to the Home Minister. Then Home Minister will take over. Oh, if Home Minister is not able to do, then you can move to the Supreme Court, and their Supreme Court will ask, can nobody now will interfere into the matter because this is my original jurisdiction and I am having the sole right to resolve the issue. Is it correct? Okay. Next, Supreme Court will constitute within 1 month. What? Within 1 month, Supreme Court will constitute a tribunal where judges from Supreme Court would be there. It might be retired judges or it might be serving judges. Okay. And if Supreme Court do so think or having the thought, they might get the judges from High Court as well. Okay. And other person, those who are having knowledge with the water sharing, NGOs, they can also invite them. Okay. Now, then what the tribunal will give his verdict. ट्राइब्यूनल तार वर्डिक दबो जो वर्डिक दबो दैट वुड बी बाइंडिंग ये कोन रहइबो बाइंडिंग एंड यू कांट चैलेंज इन एनी कोर्ट ऑफ लॉ इन द कंट्री दैट वुड बी बाइंडिंग ऑन बोथ पार्टीज ऑन व्हाट बोथ पार्टीज डज नॉट हैव एनी रेमेडीज एनीवेयर यू कांट मूव टू व्हाट इवन सुप्रीम कोर्ट वन सेकंड फॉर द रिट फॉर द व्हाट दैट इज द रिव्यू पिटीशन ओके Neither you can go to the any high court because you know high court would be superset there. So this would be the so once the verdict is out there, both parties is mandatory and they are binding on both parties. So but the thing is here is that there is no specified time is given within which time the tribunal will or must pronounce the verdict. That is the main lacuna, main what I say weakness of this present act. The main weakness of the present Interstate Water Dispute Act is lies here
the tribunal does not have any time bounding. Okay, so that is why one this another bill is formed by the central government, present government, Modi government, introduce another bills to revise that Interstate Water Dispute Act so that there must be a time bounding verdict and issue would be what I would say will have solution easily. So hope this would be fine to all and everybody would be fine with this. Okay. Thank you all. So bujhi palo na samasta eta. What about Subhendu? Subhalakshmi, is it fine to you? Vikas, are you waiting me? Is it fine? Yes. Suppose anybody is having doubt, you can ask me. Otherwise, that doubt would be converted into a doubt and you would be pawning from within yourself. Okay, so I hope ki as I am putting effort over here, so you must get benefit out of there. Isn't it? So, okay. So then I will move ahead. Rajasri, is it fine to you? Yes. Okay. Devabrata? So that means I have finished your water dispute part as well. Ye tama GSR padhibo, ye tama optional bhi padhibo, optional re चाहे बाकी कजेस देख मु तुमको पर्टिकुलर एटा कोन थिला गोटिए रिवर थिला सेति पई मु तुमको जनरल कजेस कहिनी बुझि पर्छ ना नै एटा थिला केस स्टडीज इट वाज लाइक ओडिसा त जदि तमे कहबो व्हाट कुड बी सर पॉसिबल कजेस कजेस को मि दी भाग रे साधारण त भाग करू गोटिए हला डाउनस्ट्रीम गोटिए हला अपस्ट्रीम सेटा मु तुमको आउ केबे नहले कहि देबी जदि नहले एठी नहले कहि दउ छी लेट्स से गोटिए रिवर मु ड्रा कली एटा हला अपस्ट्रीम है ना इट वुड बी अपस्ट्रीम एंड ये रिवर डाउनस्ट्रीम ना कॉजेस अपस्ट्रीम रे जो स्टेट थिबो ना लेट्स से हियर इज योर छत्तीसगढ़ रो जदी एठी कोन कोन प्रॉब्लम हेई परबो अपस्ट्रीम रे अच्छा मते को चाइना अपस्ट्रीम ना डाउनस्ट्रीम रे ओची एनीबॉडी चाइनीज अपस्ट्रीम अरे सब बले से ब्रह्मपुत्र हो इंडस हो सब बले अपस्ट्रीम रे ओची से है ना तो अपस्ट्रीम रे रहले वाटर पोल्यूशन गोटे पॉइंट रहइबो डिस्प्यूट रो कॉज कोनो यदि तमे जानी सुन के पोल्यूट कर दो से वाटर आसी के न आसी से तो समान की नहीं ओके देन बिल्डिंग डैम्स बैरेजेस रिजर्वायर इज नॉट इट दिस वुड बी द कॉजेस तो ये पोल्यूशन बहुत प्रकार हेई परे इट माइट बी व्हाट आई वुड से अच्छा वन आउ गुटे हेई परबो टेंपरेचर टेम्परेचर वा वाटर तमे जानी सुन के रेडिएक्टिव मटेरियल जदी ऐड कर दबो एथरे किछि न्यूक्लियर पावर प्लांट थिबो सेथरु वाटर जो वाटर पोल्यूटेंट वाटर रे सुवा रेडिएक्टिव मटेरियल थिबो ताकु जदी एथरे छाड दबो कोन वाटर टेम्परेचर बढि जिवो न बुझि बनो तणु बहुत सारा जिंस अछि जदी ऊपर मुंडरे जो स्टेट अछि से माने ए सब कारण कला ई हला आकु कहा जो अपस्ट्रीम प्रॉब्लम ता द्वारा डाउनस्ट्रीम स्टेट कोन करिवो कंसर्न हबो बुझि पाछो कि नै आ ये प्रॉब्लम को रेज करिवो बुझि पाइलो कि नै एबे डाउनस्ट्रीम रो कोन हबो तमे को वाटर त रिवर्स फ्लो करिवनी केबे रिवर्स फ्लो करिवो की करिवनी तले डाउनस्ट्रीम रो कोन प्रॉब्लम हबो एठी मु हीराकुद को काली कोन करबी 2 किलोमीटर हाइट बढ़ई देबी छत्तीसगढ़ बुढ़ी जो बुझ बचन बुझ बन लेट्स से मु तुमको माने सुपरफिशियल कथा कहू छी तो आकु जदी बढ़ई देबी छत्तीसगढ़ बुढ़ी जो छत्तीसगढ़ ओडिसा बॉर्डर रे मु गोटे डैम कर देबी छत्तीसगढ़ बुढ़ीबो की नहीं तो सेनु ये रहबो तमे डाउनस्ट्रीम कॉज तो ये रहबो कॉजेस ओके सो हियर यू कैन सी द पोलाग्राम दैट इज प्रोजेक्ट इरिगेशनल प्रोजेक्ट आंध्र प्रदेश कराउची सेति पई आमर जेहेतु समर्च हे जीव एरिया मल्टीपर्पज इरिगेशन प्रोजेक्ट हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी भी प्रोड्यूस करा जीव एठी जो मल्टीपर्पज कहला माने जानिबो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी वुड बी कॉमन इरिगेशन वुड बी कॉमन ड्रिंकिंग वाटर वुड बी कॉमन फिशिंग माइट बी देयर एक्वा कल्चर वुड बी देयर ओके ताले एठी वाटर कोन एठी काही करा जाउची पोलाग्राम प्रोजेक्ट to transfer the water to the Krishna basin. Why? Because Godavari is a water sufficient river and extra water flows out during the monsoon season. So as everybody is aware of the fact that
because of the changing monsoon pattern, the onset of the monsoon, and all these climatic changes is going on. So, and the drought prone area is also increasing, the arid region and the semi-arid region also increasing. So government of India and the all state government, they are concerned how to meet out the water demand of the people, all parts of the country. That is why we have taken one step, that is the interlinking of river, and the interlinking of river basin, I would say. So here it's what, as the Krishna is deficient water, Godavari is the surplus water. So that is why through the Polavaram project, let's say here is the Krishna, K, and here is the Godavari, and that's falling out, you even say Godavari. So how I will transfer the water? For transfer of water, what I have to do is that simple. I have to do a large dam here so that water level would be increased here. Then I will, through the canals, a canals would be dug out. Through this canal, the water would be shipped to here. And here would be a also a barrage or dam. So that from here, a number of canal will emerge. So that would be the procedure to connect the interlinking and the river and the river basin as well. So that is why Godavari, Polavaram Dam is being constructed over the Godavari, which has been raised by Odisha, Chhattisgarh, and the conflict is between Odisha, Chhattisgarh, because Chhattisgarh also having same concern. They are Bastar Plateau, some region would be also submerged. That will lead to the what? Destruction of the forest, and the migration will also take place over there, isn't it? Then you can also have pisciculture, breeding of the fish, hana pisciculture you can have. Are jodi pani achi tame kobe sir Hirakud re koruna pisciculture kete badhiya kotha, jodi state sponsor kar diye ete bada water dam achi, jodi sete macho chas hobo, government re income to badhibo na badhibo ni, societies re income badhibo, taku dei diyo tame NGOs wagera. So then you can also mane mukho hoji jo dam ru kon kon hei paribo, one ta hei paribo tame hydroelectricity, you can produce hydroelectricity, then there would be irrigation, though multi proportion re kon kon thai. So multi means not a single. Okay, so one it would be two, okay, then three, tourism always, four, urbanization, these are the things, okay, and also I would say household use, drinking water as well, and drinking water be is over here. So let's see important project, another project apart from the Kaleswaram project, ye kon pai jana jaye, anybody why this project is known? Lift irrigation system, duniya ka sabse bada lift irrigation system yahi pe hai, hai na? So what is it audible to all? Is it audible to all? Well, thank you all. So lift irrigation system is here, that means water would be lift out through the motors, huge motors are fitted out there, so that water would be lift, and it would be karno water ko gradient darkar. तुम लिफ्ट इरिगेशन जो मैंने जानी ना कनसेप्ट बुझे दे भाव तुम ये रिवर अच्छी है ना रिवर किंतु लैंड रो हाइट रिवर तर ये फ्लो करुच्छे लैंड किंतु जाऊँगी तो मुझे केनाल को एति की तौक खोल कि ये हेनी तेल मुझ वाटर रि हाइट बढ़ाई देवी कौन प्रकार यू इरिगेशन हाँ इजी हे ना बुझ पार मुख्य कथा यहाँ रिवर डेप्थ रिवर भाव कि 10 फुट तले जाऊँच कितु लैंड टा ये एग्रिकल्चर फिल्ड ताले मोते रिवर तो एमती वाटर तो एमती फ्लो करिवनी ताले मोते कोन करिवो मोटर द्वारा कोन करा जिवो एठी बैरेज करके रिजर्व एयर करि हाबो ताको कोन मोटर द्वारा ह्यूज मोटर सब लागिवो से पानी को उठा जिवो ने एठी रखा जिवो स्टॉक करा जिवो देन फ्रॉम हियर इट विल वाटर विल थ्रू द ग्रेडिएंट इट विल ऑटोमेटिकली फ्लो हबो ग्रेडिएंट रे वाटर को ग्रेडिएंट दरकार सो दैट कुड बी एंड दिस इज हेरिटेज इरिगेशन स्ट्रक्चर है ना ये देखा जाउची तमे आकु ये बहुत इंपोर्टेंट मु तो गोदावरी रिवर कराउची अमंग द टू इरिगेशन प्रोजेक्ट इंटरनेशनल कमिशन ऑन इरिगेशन एंड ड्रेनेज सिस्टम रजिस्टर्ड द हेरिटेज इरिगेशन स्ट्रक्चर बहुत इंपोर्टेंट आपको दो देखा जी इच्छापल्ली प्रोजेक्ट ये जहाँ छोट छोट प्रोजेक्ट ये मानते ये गोटे बड़ प्रोजेक्ट ता अंडर ये सब छोट छोट प्रोजेक्ट आसूच ये जो इच्छापल्ली देखो ना ये सब अंडर आसूच ये कालेश्वर अंडर आसूच छोट छोट देन श्रीराम सागर प्रोजेक्ट ऑल्सो देयर ओबो द व्हाट गोदावरी है ना कोठी अच्छी तुम निजामाबाद डिस्ट्रिक्ट तेलंगाना श्रीराम सागर है ना निजामाबाद ऑल्सो है ना निजामाबाद ये तो सब तो बात से दि तीन टा बात अच्छे डिस्ट्रिक्ट कौन अच्छी आ रही छाड़ चलो ठीक अच्छे सो प्रोजेक्ट आम देखा को स्टेट तुम आसो जमी महाराष्ट्र मध्यप्रदेश आंध्र प्रदेश ये समस्त बेनिफिट हो पार खास करके आंध्र प्रदेश रो रायल सीमा रीजन कारण से तुम ड्रॉट प्रोन
Now you can have the look of Krishna River. Krishna River ro origin hochi Western Ghat, that is the Sahyadri. Once again, I will repeat. Sahyadri ra se upari hochi origin place hochi kothi tamaro Mahabaleshwar Plateau. Kothi Mahabaleshwar Plateau. Hana? So Mahabaleshwar Plateau Western Ghat. It would be your Western Ghat, Mahabaleshwar Plateau, where it would be in MHR. Okay, that is Maharashtra. So from here the river origins almost 1400 kilometers. So I might be wrong. So these are kilometer reports about Hipare, but that would not should not be the point. Okay. So then it would finally drains into the Machilipatnam. So that would be the draining points. So 1400 kilometer the length. The river is the second largest and the longest river. Okay, in terms of length, not volume. In terms of volume, Mahanadi hochi second. Length onusar Mahanadi hochi third. Kintu jodi ame dekhiba jota volume onusar Mahanadi hochi second. Mane volume of discharge of water. Bujhipadcha. Then ethare tame am dekhiba. Ha. Important achi jemti ki Koina river hai na. Koina e jo Koina dam tamanku bhi kahithile Koina river. Then asbo Tungabhadra. तुंगो एटर हेबो तुम तुंगो आउ इटा आसबो भद्रा बुझि पड़छ दीटा मिसिकी तमरो तुंगो आउ भद्रा दीटा मिसिकी हेबो तुंगो भद्रा रिवर बुझि पड़छ देन ए कोइना रिवर आसबो तुंगो भद्रा मालप्रभा घाट प्रभा को आड गला एट कोन देखाइनी एटा मालप्रभा मालप्रभा एटा घाट प्रभा है ना ताले कोइना मालप्रभा घाट प्रभा तुंगो भद्रा ता प्रभा तुंगो भद्रा बुझि पड़छ कि नहीं है ना ना इटा बुझी पानो ये बुझी पानो कि कोई भी उत्तरे शुड आई रिपीट देखो फर्स्ट ऑफ जी कोइना तारो जो राइट बैंक ट्रिब्यूटरी देन आसीबो तमरो कोन कहली माल प्रभा सेकंड देन घाट प्रभा ये सब महाराष्ट्र रे देन तुंगो फोर्थ दिस वुड बी कर्नाटक दिस वुड बी आल्सो कर्नाटक अब भद्रा तो कोइना माल प्रभा घाट प्रभा तुंगो भद्रा एपट आसीबो भीमा मुनी मुसी मुनेरु ये सब देखा जाए नहीं एठी लिखा है नहीं हैला तो भीमा जोड़ा के अच्छी एठी तापरे सिमो मुनी तापरे सो मुसी तापरे मुनेरु उन तमको ये सब ओके ये सब ऐसे दिया ही नहीं तो लेट्स सी तमको ट्रिब्यूट दिस देखे दे डोंट वरी This is the second largest river. Mahabaleshwar ye to kahidechi mu tamku. That is the Jo bhile Maharashtra West and Bengal. Jaki Bay of Bengal, Andhra Pradesh ki padibo. That means it would be your West Bengal. Maharashtra, Karnataka, Andhra Pradesh. Okay, all these region would be there. Geologically, this is one of the disastrous rivers in the world. Cause heavy soil erosion during the monsoon. Balaghat range rasuchi, hana. Tamra Western Ghat and flow to the Bengal 1400 kilometer koitli so I'm right then e lekhai chi dekho the major part of the agriculture ko jauchi maximum water agriculture jauchi large delta ochi kete ta dam ochi jemti sri sailam dam nagarjun sagar dam na prakasam barrage then almati dam e sab ochi okay these are the important dams dekhe debi mu tumko so okay irrigation e sab different jemti amravati bijawada e sab dehi irrigation pai the na इरीगेशन जो जो रीजन रे दिया जाउची इरीगेट करिया पई एउटा किछ एते इम्पोर्टेंस नै तो सिंपल मन रखो जो डैम गुडा कनै प्रीलिम रे पचार दे तमकु श्री साइलम डैम केबे तोकु कहिथिली कोन कहिथिली थर्ड लार्जेस्ट कोन पई कहिथिली हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन रे फर्स्ट के तेरी सेकंड के कहिथिली कोइना है ना तो सेति पई मु सेतळ तुमको कहितली पढैतली तो एबे तमे देखिबो कोठी डैम अछि एठी डैम अछि ए जो रीजन देखुछ एठी डैम अछि है ना जो श्री साइलम डैम है ना एठी लिखाय नि श्री साइलम लिखाय छ ना इज इट विजिबल टू ऑल हियर यू कैन सी द श्री साइलम है ना श्री साइलम डैम सो इफ दे नागार्जुन सागर बुझ पड़छ कि नहीं सो दिस इज आल्सो वन ऑफ द ये हैदराबाद पखरे तुमरे नागार्जुन ये होची तुमरो मुसी रिवर मुसी ऊपर होची मुसी रिवर भी एठी अछि देन ये तुंगभद्रा प्रोजेक्ट है ना ये भद्रा प्रोजेक्ट नंबर ऑफ अछि ये हला कोइना डैम एठी अछि कोइना डैम बुझ पड़छ
देन माकी डोट ये भी गोटे प्रोजेक्ट अच्छे सो नंबर अफ प्रोजेक्ट अच्छे तो कोयनाटा सब बड़ देन शेषालम आस नागार्जुन सगर आस तुंगभद्रा भद्रा सब गोटे गोटे प्रोजेक्ट अच्छे लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज आम देखीद फास्ट मुझे तुमको कही घाट प्रभाव कड़े गला ये देख कोयना ये तो छोट छोट बोट दिखाई दैट इज दूध गंगा दिखाई घाट प्रभा मालप्रभा तुंगभद्रा तुंग भद्रा दुटा को मिसाई देव मेजर राइट बैंक ये दिस आर द राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज देन भीमा मुसी मुनेरु कड़े गला ये सब ना कौन अच्छी ना भीमा अच्छी मुसी अच्छी मुनेरु अच्छी दिंडी एंड हालिया ये एक गुड़ा मन रखा दरकार ये इम्पोर्टाट ना भीमा इज इम्पोर्टाट मुसी मुनेरु ओके दिस आर द इम्पोर्टाट दिस आर द मोस्ट इम्पोर्टाट लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरीज दिस आर द लेफ्ट बैंक जोटा मुझे तुमको ड्र करी ये कही सो एपट भी भीमा देन मुसी ओके मुनि मुनि सॉरी मुनि देन मुसी देन मुनेरु अच्छा मुनिटा ये दिया है ना कि हाँ मुनिटा दिया है ओके ये तुम आड कर देव मुनि सो भीमा मुनि मुसी मुनेरु देन कोयना रहइबो तुमरो राइट बैंक तुम घाट प्रभा मल प्रभा तुंगभद्रा बाकी जदि तुम मन रखी पारिबो ये जो छोट छोट गुड़ा अच्छी जमती कि दिंडी हो गला पेटा वागु हो गला हालिया देन इट वुड बी ग्रेट ओके बट मु मोर से मन रखी टू बी वेरी ऑनेस्ट है ना बाकी ये तो स्लाइड देखिबारु देखिकी कहूँ टू बी वेरी ऑनेस्ट है ना सो आई बिलीव इन ऑनेस्टी कोयना इज द स्मॉल ट्रिब्यूटरी मुझे तुमको कही पर कोयना डैम अच्छी है ना ये अर्थक्विक होता 1967 वन ऑफ द डेवास्टेटेड अर्थक्विक इन द हिस्ट्री ऑफ इंडिया जो थे कि बहुत सारा लोक मरते कोयना अर्थक्विक आउ ये जो अर्थक्विक होता कौन पर बिकज अफ द कोयना डैम बिकज अफ द कोयना डैम ये व्टर एत परिमाण में बढ़ीगला हाइड्रोस्टाटिक जहाँ को कहुए हाइड्रोस्टाटिकली चेंज हो गला से रिजन रे हाइड्रोस्टाटिक इक्विलिब्रियम मेंटेन करने चाहिए अर्थ ताद्वारा कौन है सेकिंग अफ द ग्राउंड and leads to the devastating earthquake that is why hydrostatic tomaro eta equilibrium ye concept gote achi taku mu tumko padhai thibi earthquake padhila bale okay are samasta comfortable everybody is comfortable with this kichi to so baki tomare ye jo tributaries dekho dhyan se sunlo tributaries ethe detail re padhiya dorkani bhima ko uthu origin hai ji kon hela taku padhi ki amar kon labo bujhi parcha ha jodi odisha re hi tanta tail river tale thik achi bujhi parcha kani this would be specify for the as it would be more specific for the state tanu aku ame padiba nahi bujhi parchana mo kaha kotha okay so bhadra river tumra asichi ye kothu asichi that is the ganga mula central sayatri ye sab karnataka ru asichi de ja to tunga bhadra simple tumhe lekhiwa tunga bhadra ye sab asuchi koina all are coming from the western ghat au kichi particular point man rakha darkar nahi kaveri river hana this is also known as the that is the आपको भी कहा जाए दक्षिण गंगा खंती एंड काली ना पर्दन किए मत कह सार इट इज पेरिनियल रिवर कौन पर साउथ पेरिनियल रिवर कह जाए मुझे तुमको कही ये प्योर पेरिनियल नुह ये हूँ जिते साउथ इंडिया रिवर अच्छी से मूँ आर लंजिविटीटा अधिक से आम पेरिनियल कहे बट ये एक्जाक्टली दिस इज नॉट प्योर पेरिनियल कही कि नहीं है ना बुझे थी ना एवरीबॉडी अरे मन पड़ चुकी नहीं सो या को देखवा कैवेरी 70-80% ही माने वाटर रोहे तो बाकी 3-4 मास हमर कोन देखो महानदी रे 3-4 मास पानी रोहे बाकी तमरे रेस्ट ऑफ द सीजन ड्राई किंतु सेठी होची रेस्ट ऑफ द सीजन पानी रहबो 3-4 मास पानी रहबोनी सेथि पे ताको कहा जे मोस्ट ऑफ पेरिनियल बट नॉट एग्जैक्टली पेरिनियल एबे मु कहिबी ये कोठु आसीथि ब्रह्मगिरी हिल कोडागु डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक ये कोडागु डिस्ट्रिक्ट मन रखे बहुत फेमस कुर्क रीजन कोडागु डिस्ट्रिक्ट कौन पर फेमस बिकज ऑफ ऑल टाइप ऑफ कॉफी तुमको ये मिल दुनिया सब टाइप ऑफ कॉफी कल्टीवेशन ये हुए है ना एंड हेवी रेनफॉल हुए मोर देन 300 सेंटीमीटर रेनफॉल है ना बहुत ही ज्यादा रेनफॉल हुए लग्जरियस फॉरेस्ट देखा जाए वेस्टर्न घाट रीजन तालकावेरी जो ओरिजिन ब्रह्मगिरी हिल रो आसी वेस्टर्न घाट इट वुड बी वेस्टर्न घाट कर्नाटक तालकावेरी टोटल लेंथ कौन कोई वेरी गुड बहुत ही प्लीजेंट क्लाइमेट है ना लग्जरी फॉरेस्ट चारिडे एंड व्हाट वुड बी द पूल पूरा
बेसी तो ह्यूमिडिटी नथु एठी ना सर हां वेरी गुड ठंडा जगह पूरा माने हिल स्टेशन वाले में थैंक यू सो ये देखियो हमें 800 किलोमीटर इट वुड बी पासस थ्रू योर थ्री साउदर्न स्टेट केरला कर्नाटक तमिलनाडु आगु ताले स्कॉटलैंड को जे यस सर ओके स्कॉटलैंड ऑफ इंडिया ओके थैंक यू फॉर योर इनफॉरमेशन सो इट बाउंडेड बाय द वेस्टर्न घाट मु तुमको ऑलरेडी कहि दिछि वेस्टर्न रे अछि एंड ईस्टर्न घाट अछि ईस्ट रे है ना ना ध्यान समान रखियो मु गोटे सिंपल क्वेश्चन तमानु के पचारी भी पढ़ेला परे है ना ओके सेपरेट करूची कृष्णा बेसिन आउ पेनार बेसिन को ये रिवर तुम देखिबो ओरिजिन ऑब्वियसली वेस्टर्न घाट को ओरिजिन हबो ईस्टर्न को साइड को जिबो ताले ताको कोन करे पड़े ईस्टर्न घाट को क्रॉस करिया पड़िबो इफ द रिवर इज हैज टू मीट विद बे ऑफ बंगाल दैट मींस इट हैज टू क्रॉस द व्हाट ईस्टर्न घाट इज नॉट इट ईस्टर्न घाट को क्रॉस करिवो से तो ईस्टर्न घाट क्रॉस करके जिबो एंड आल्सो जस्ट अ मिनट चार्जरटा लगे मन ना पेनार रिवर को जो पेनार रिवर बेसिन अच्छी से डिवाइड ये देखी दिए तुम कावेरी सो इट वुड बी योर कमिंग आउट दिस इज द कृष्णराज सागर डैम ओके अच्छा ये जितने मेटूर डैम भी तुम जान मेटूर डैम अच्छी देन ग्रांट हानिकाट आउ ये बहुत इंपोर्टेंट मु कहू ये डैम आउ ये डैम ये दीटा बहुत थर पचार यूपीएससी ओपीएस है ना ये दीटा बहुत ही कहीं ये हूँ इंडिया ओल्डेस्ट बैरेज जो ग्रांट हानिकाट बुझ पार्छ कि नहीं ओके से तो आम तुम पढ़ेगा से कह ट्रिब्यूटरी जी अच्छा ये जो कृष्णा राज सागर डैम ये आमर मैसूर पाखापाखी पड़े ना ये मैसूर आपको कौन ये गोटे कौन कहती कौन हेवेन ऑफ अर्थ ना कौन ये गोटे देखा कौन गार्डन टा से जो गार्डन था वृंदावन गार्डन ये ना ये आज पाखरे डैम रो तो लगी डैम को आउ है तो मुझे जाइली ये मत कह सर दिस वुड बी ए हेवेन मुझे हेवेन मुझे अच्छा चलो ताल देखिया सो लेट्स मूव जितेबाला मोर आ गोटे सांग मो सांग जर्नलीस्ट अच्छी तो बैंगलोर रे तो मु दी जन गलु देन व्हाट आई फाउंड है ना मते एते चिड़ा लागला मुली यार सिंपल ए गार्डन अच्छी तमे ताको हेवन कहि के रखी छै इठी हैं यार दिस इज यार दिस इज टू मच मु जाई के देखले किछि नै गोटे फाउंटेन अच्छी फाउंटेन टा बहुत बढ़िया बढ़िया फाउंटेन अच्छी हां इवनिंग रे मु जाई थली तो मु इवनिंग रे जाई थली तो मु सेठी जहा देखिले मु क्लियर ओनली माने गोटे खाली पार्क टा अछि आ फाउंटेन टा अछि किछि नै ताको तारे हेवन देखि रहु छथि सर इतते बेटा तो फॉरेस्ट पार्क होगा मोने केगा हां वही तो है मतलब मिल गया कुछ समझ में नहीं आ रहा इसको मतलब और इतना भीड़ होता है ना शाम में मतलब जैसे कि यहां पे फेयर लगाए रोज का कोई मतलब मेला हो रहा है यहां पे सो आई वाज अमेज्ड एंड आई वाज मतलब लिटरली आई वाज डिससैटिस्फाइड कि यार भगबास करके रखे हैं लोग चलो फिर वापस है ना सो दैट इज व्हाई आई थॉट कैन पहले सीख ले हां हां जाईथली जो हमरा श्रीरंगपट्टनम सो श्रीरंगपट्टनम जाईथली मैसूर पैलेस आल्सो सो तो सेठ मु जान लेम कि लेट्स गेस कर लेम कि ये सेठ ही यही तो ये है ना तो सेठी से बंधोटा अछि ना पूराटा हां सर पाखा में लागी गे अछि पूरा तो लागी छि आ सब को भांगियो एक तरह सफा हि जो केना ई बहुत पुराना डैम देन ओके हम देख दियो छि ये तमे देख दियो केतरा इंपोर्टेंट जमति कि ये लिखाई छि ध्यान से ठीक माइन्यूटली देखो जूम करबे दिस वुड बी लक्ष्मण तीर्थ एट ट्रिब्यूटरीज काबनी ओके देन इट वुड बी भावनी भावनी रिवर ओके दिस वन इज भावनी then it would be your indravati amravati kwadigla ye amravati okay so it would be bhavni okay kaapni so lakshman tirtha herangi hemavati these are the important tributaries right bank once again one hemavati two herangi
3 Lakshman Tirtha, 4 Kabni, 5 Vabni, 6 Amravati. Ye Andhra Pradesh bhavi ko Amravati kar dabani. Okay. So Herangi, Hemavati, Lakshman Tirtha, hai na? To jab Hemavati Lakshman Tirtha ghumne gaye to wo hairan ho gaye. Hai na? हैरान हो गया मतलब वो है ना जिसको कहते हैं कि काबा है जुआ है ना फिर से भाभिया को लगे है ना तो भाबनी कि यार कहाँ आ गए शायद ये अमरावती आ गए कहाँ पे आया अमरावती तो हेमावती कहाँ पे गया था लक्ष्मण तीर्थ और वहाँ पे वो हैरान हो गया है ना तो मतलब कहीं खो गया था उन्होंने है ना फिर उन्होंने सोचा कि यार मतलब भाबनी सोचा ये मतलब भावना में फिर लगा यार मैं कहाँ आ गया और ये प्लेस था अमरावती ठीक है तो ये दिस मोर स्पॉन्टेनियस कोड एटा बाहर कर छी एमति नै कि आगुरु बने रखी छी किछि नै ए स्पॉन्टेनियस नै मु कहू छी यू कैन आल्सो डेवलप ए नाइस वन ओके सो इफ यू हैव यू कैन आल्सो कोड इट ओके इज इट फाइन देन दिस साइड वुड बी योर व्हाट आक्रावती आक्रावती आउ गोटे थिला सिमसा ओके दिस वन सिमसा आ भीमसा भी थिबो ना भीमसा कुआडे गला गोटे मिनट रो मुटे खोजे भीमसा कुआडे गला ये भीमसा तो एठी रहिबा कथा भीमसा सिमसा अच्छा ये एल्टा ही हेइ थिबो होप दिस कुड बी भीमसा दिस वुड बी भीमसा ओके दिस वन देन सिमसा देन आक्रावती ए तीनटा मन रखो लेफ्ट पे तो भीमसा सिमसा आक्रावती देन आओ तो ये हेमावती कथा मन रखो कहाँ गए थे लक्ष्मण तो वहां पे क्या होगा हैरान हो गया फिर वो खो गए फिर सोचने लगा कहाँ आ गया अमरावती ठीक है तो ये आप याद रख लेना देन मैटूर डैम वन ऑफ द लार्जेस्ट डैम ओके वन ऑफ द लार्जेस्ट डैम एंड दिस इज द ओके वन ऑफ द लार्जेस्ट डैम ओवर इन द बॉर्डर ऑफ कर्नाटक एंड तमिलनाडु ये पूरा बॉर्डर रीजन अच्छी एंड कृष्णा दैट इज नज सागर कृष्णा राजसागर ओके ये होची तुम मैसूर अच्छी दिस आर द देन हियर इट यू आर हैविंग ग्रांट अनिकट ओके जस्ट ये दीटा देख मेटूर होची बॉर्डर रे अच्छी दिस वुड बी इन बॉर्डर रीजन एंड दिस इज कंप्लीटली इन टीएन है ना ये जो कौन होची ये जो ग्रांट अनिकट हियर इट टचेस द प्लेन ए प्लेन को टच करुची सेति पे ध्यान से मन रखबा रिवर प्लेन को टच करिबो जोठी 100% सेति गटे बैरेज थिवो चाहे से गोदावरी हो कृष्णा हो कावेरी हो महानदी महानदी तमरो अछि बैरेज अछि कि नै कटक रे नराज अछि ये होची नाउ एबे मते को ताले ए माने कोन सब एक्सीडेंटल ना देयर इज एनी लॉजिक देयर इज अ लॉजिक कारण तमे एठी डैम करि परिबो नाही बिकॉज़ दीस आर प्लेन रीजन यदि प्लेन रे मु डैम करिबो ना वाटर त चारि एडे खेलै जिवो ना बुझी पार्न केते दूर दूर केते डैम करिवो तमे एठी कोन होची दी साइड रे पहाड़ थाए सेति पे आमे दीटा पहाड़ को बंद कर देले वाटर टाइट रही जिवो एपटो साइड को जाई परबोनी एपटो साइड को आसी परबोनी बुझी पालो कि नहीं ना बुझी पार्न एटा अरे किसी तो कह दियो ना बुझी पार्न ध्यान से आउ थरे सुनो व्हेन रिवर टचेस द प्लेन प्लेन को टच कला परे जेमती महानदी कटक परे तारो सेठू से हबो कोन तमरो जेमती एटु कोन बाहरिबो तमरो काठ जोड़ी देन बाहरिबो तमरो कुआ खाई देन से पटे तारो नुणा फुणा से जेते आसीबो दया देवी बाहर को ये सब कोन धीरे धीरे हबो तो रिवर ये सब कुआ जे डिस्ट्रीब्यूटरीज ऑफ रिवर ये सब हला ट्रिब्यूटरीज ऊपर मुंडरे जो रहला दीस आर ट्रिब्यूटरीज ट्राइब्यूटरीज एंड दीस वुड बी द डिस्ट्रीब्यूटरीज दोज हु विल डिस्ट्रीब्यूट द वाटर ध्यान से मन रखो ना जदि मु एई एरिया रे डैम करिया पई चेष्टा करबी एला प्लेन एरिया रे जदि मु डैम करबी तो वाटर आड को पळइबो ना ये दी साइड को फैली जिवो त मु केते दूर आडे पुनी एमते डैम करबी ना कोन चारि पटे एमते स्क्वायर शेप करबी ना कोन एमते दही परिबो ना सो दैट इज व्हाई जोठी रिवर प्लेन को एंट्री करबो दैट मींस माउंटेन रीजन छाडीबो प्लेन को एंट्री करबो दी पट साइड रे माउंटेन रहिबो सो दिस वुड बी वन माउंटेन दिस साइड वे वन माउंटेन दिस टू माउंटेन वुड बी कनेक्टेड थ्रू ए डैम सो दैट पानी एठी कैच हे की रहिबो बुझि पालो कि नहीं सो अरे की आवाज करू छो है ना
सो एथि सब मन रख सो देर इज नो एक्सीडेंट एक्सीडेंट किसी नहीं ग्रांट एनी काइंड हो बैरेज हो ऑल दीज आर बिल्ड टू कैप्चर द वाटर बिकॉज दिस इज द बेस्ट एरिया टू डेवलप योर बैरेज आउ डैम टिके आउ टिके बड़ पहाड़ दरकार डैम से डैम सब ओपर मुंडे हुए बड़ डैम ये बैरेज हम ओपर मुंडे डैम हम हीराकुद बैरेज नुह डैम कारण से बड़ बड़ पहाड़ अच्छी तेणु दीपट पहाड़ को ये करके पानी जापर ना कुआडे से पानी खाली खाली डैम रईट बढ़ पानी रईट बढ़ बुझिपाल कि नहीं टेक्निक ना बुझ पार्न इज इट कम्फर्टेबल टू अल ओके से हीराकूद तुम जो डैम या कारण दीपट सैड दीटा पहाड़ अच्छी तेणु ये पहाड़ रईट जो भाव 100 मीटर डैम टा हाइट 100 मीटर कर देवी तो पानी ये रही ना पूरा 100 मीटर पानी जमा हो रही बुझ पार्छ ना 100 मीटर होसले छाड़देव गेट खोलदेव आ कौन पानी बाहर जी बुझ पार्छ ना सो दैट इज वाई सो अल द रिवर्स मुझी हेमावती ने हेमावती कहाँ गए थे घूमने लक्ष्मण दी तो वहां पे क्या हुआ वो क्या हुआ वहां पे हैरान हो गया फिर वो कहीं खो गए थे है ना दैट मीन्स कापनी फिर वो सोचने लगे मतलब भावनी वो भावना में भावने अपने भावना में फिर वो मतलब डूब गए थे कि यार कहाँ आ गए है ना खो गए कहाँ पे आ गए तो वो अमरावती तो क्योंकि अमरावती क्या बनना है सिंगापुर ऑफ इंडिया इसलिए वो मतलब सोचने लगे यार ये सिंगापुर आ गए क्या नहीं नहीं ये सिंगापुर नहीं है ये अमरावती है ठीक है अरे से तो कहते ना आंध्र प्रदेश लोक सिंगापुर बनवाइटली फिल कर मन रखी पार बुझ पार्छ कि नहीं लिखाई वार्ड अलमोस्ट पेरिनियल पेरिनियल लिखाई सो टू बी वेरी प्रिसाइज अलमोस्ट पेरिनियल लिखाई है ना दैट मीन्स मुझ तुमको जहाँ कही तीन रु चार पानी रहेनि रेस्ट अफ द सीजन इट विल हाव वाटर सो दैट इज वाई दिस इज नोन आज द पेरिनियल रिवर बोली आम कहुए वन अफ द बेस्ट रेगुलेटेड रिवर इन द वर्ल्ड हाँ कह बोथ सो दैट इज वाई इट्स गेटिंग वाटर अप टू 8 to 9 months मनसून रु तुमको वाटर तीन रु चार मिलीगला सेपटू तीन रु चार मिलीगला बुझ पार्छ कि नहीं से प्लस वेस्टर्न तुम जान केरला रे कर्नाटक रे कौन सीजनल रेन मानते डेली रेनफॉल भी हुए पूरा मानते इवनिंग टाइम रे रेनफॉल हुए कि नहीं तो सेटा भी गोटे कॉज इक्वेटोरियल इट्स हैविंग वेरी गुड तो इक्वेटोरियल क्लाइमेट रही है तो इक्वेटोरियल क्लाइमेट कौन रेज रोज रेनफॉल रही है ओके और अल्टरनेटिव डेज और माइट बी वीक है ना ताले तमरो रहइबो साउथ वेस्ट मनसून इट वुड बी साउथ वेस्ट मनसून नॉर्थ ईस्ट मनसून देन इट वुड बी नियर टू इक्वेटर है ना दैट मींस इक्वेटोरियल आमे क्लाइमेट देखबा तो सेथि पई जोटा की डेली रेनफॉल आमे कहबा कन्वेक्शनल रेनफॉल इट आसबो तमरो कन्वेक्शनल आ मनसून गुडा होला ओरोग्राफिक ध्यान से मन रखबो मनसून रेनफॉल ना तमरो ओरोग्राफिक रेनफॉल एबे चली साइक्लोनिक रेनफॉल आउ गोटे अच्छी तुम कन्वेक्शनल कहले टेम्परेचर बढ़ले खरा दिन जो दीपहर वर्षा हुए सहीटा कन्वेक्शनल रेनफॉल बहुत प्रकार अच्छी गोटे कन्वेक्शनल जोटा खरा दिन अचानक मेघ उठ वर्षा हम बुझ पार्छ कि नहीं तुम कन्वेक्शनल ये सब पढ़े तुमको क्लाइमेट पढ़े रोटे रुम साइक्लोनिक गोटे फ्रंटल फ्रंटल पुणी दी भागे गोटे कोल्ड फ्रंट गोटे वन फ्रंट बुझ पार्छ कि नहीं आउरी आर्टिफिशियल रेन भी अच्छी आर्टिफिशियल रेन जोटा कि कौन करा जाए कौन कहा जाए वेरी गुड कौन वेरी गुड कौन यूज करा जाए क्लाउड सीडिंग रे ड्राई आइस वेरी गुड ताले सिल्वर आयोडीन एंड ड्राई कार्बन कौन ड्राई कार्बन को यूज करा जाए जहाँ को है ना ड्राई आइस बोली कहा जाए दे वुड बी स्प्रे बाय द व्हाट तुम्हारा किसी एरोप्लेन हो जाओ कि ग्राउंड ओवर सुट करके स्प्रे करो दैट दे आर हैविंग अफिनिटी टू द वाटर एंड वाटर मॉलिक्यूल ता चारिपटे कौन कर कंडेन्स स्टार्ट हो दैट विल लीड टू द रेनफॉल है ना तो आपको कहा जाए क्लाउड सेटिंग जोटा कि कर्नाटक गवर्नमेंट थरे थरे करती वर्षा ना है ना बट दैट इज वेरी कॉस्टली अफेयर जहाँ भी हो मुझे तुमको कहीदी यार कजेस कहीं अधिक पा रोच वर्ष सारा साउथ वेस्ट होगा नर्थ ईस्ट होगा एंड तुम इक्वेटोरियल जोटा कि आम कन्वेक्शनल रेनफॉल कहे बिकॉज ऑफ दिस सो
বেস্ট রেগুলেটেড রিভর কারণ এটি সেটি ফ্লড আসে না তুমি শুনিথ এ রিভরে বহু কম ফ্লড আসে কারণ ব্যারেজ আর ড্যাম বহু রেগুলেটেড করতে সে ম্যানেজমেন্ট ভালো করতে সো ମ୍ୟାଙ୍ଗୋ ସାୱାର କଫି ସାୱାର ସବୁ ହୁଏ ଅଲମୋଷ୍ଟ ପେରିନିଆଲ ରିଭର ରହିବ ହେ ନା ଇଏ ରହିଲା ତୁମର ଡବଲ ହେଇଯାଇଛି ସ୍ଲାଇଡ଼ଟା ଓକେ ତ ମେକାଟା ଟୁ ଦାଟ ଇଜ ଦ ଗୋଟ୍ ଲିଫ୍ ଇଏ ହେଲା ତୁମର ଏବେ ଏଇଠି କର୍ଣ୍ଣାଟକ ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ କ'ଣ କରୁଛି ଡ୍ୟାମ୍ ତିଆରି କରୁଛି ମେକାଟା ଟୁ ଡ୍ୟାମ୍ ଦାଟ ଇଜ ରେଜ୍ଡ ବାଇ ଇସୁ କିଏ କରୁଛି ତାକୁ ତାମିଲନାଡୁ ନାଓ ଆଗେନ୍ ଡିସ୍ପ୍ୟୁଟେଡ୍ ଏ ମେକାଡାଟୁ ଡ୍ୟାମ୍ ଯୋଗୁଁ ଏବେ ପ୍ରେଜେଣ୍ଟଲି କାବେରୀ ଡିସ୍ପ୍ୟୁଟ୍ ଚାଲିଛି ବିଟୱିନ୍ ତାମିଲନାଡୁ ଆଣ୍ଡ କର୍ଣ୍ଣାଟକ କାରଣ ଏମାନେ ଗୋଟ୍ ସେପ୍ ଯେଉଁ ଗୋଟ୍ ଲିପ୍ ସେପ୍ ଏଇଠି ଯେଉଁ ଅଛି କର୍ଣ୍ଣାଟକ ତାର କ'ଣ କରୁଛି ଡ୍ୟାମ୍ ତିଆରି କରୁଛି ଯାହାକୁ ଅପୋଜ୍ କରୁଛି କିଏ ତାମିଲନାଡୁ ହଁ ନା ତେଣୁ ଏ ଦେଖ ସୋ କର୍ଣ୍ଣାଟକ ତାମିଲନାଡୁରେ ଯାଉଛି ହାନା ରିଭର ତୁମେ ଜାଣିଛ ସୋ ଏଥିରେ ମେଟ୍ରୋ ରିଜର୍ଭ ଅଛି ମୁଁ ତୁମକୁ କହିଦେଇଛି ମେଟ୍ରୋ ରିଜର୍ଭ କେଉଁଠି ଅଛି ଯେଉଁଟାକି ଭାବନି ଭାବନିର ତଳକୁ ଅଛି 45 କିଲୋମିଟର୍ସ ବିଲୋ ଦ ଭାବନି ओके देन दैट इज द श्रीरंगम आइलैंड सेठी जाके ये पड़ुची ये कोठी पड़िबो वेदर दिस इज बे ऑफ बंगाल ओके सो बे ऑफ बंगाल रे पड़िबो सो इन बिटवीन योर चेन्नई एंड पुडुचेरी ग्रांट अनिकट आल्सो देयर फास्ट सेंचुरी एट देखो की ये करथला ये चोला किंग फास्ट सेंचुरी मु सेठी में कोथि ये होची ओल्डेस्ट मु तो कहिथिल ऑलरेडी ओल्डेस्ट रिजर्व सेठी पे ये पचार जाए बहुत इंपोर्टेंट ମେଟୁର ଡ୍ୟାମ୍ ଆଚ୍ଛା ଆକୁ କୁହାଯାଏ ଷ୍ଟାନଲେ ଡ୍ୟାମ୍ ଯେଉଁ ମେଟୁର ଆଚ୍ଛା ଏଇଟା ଗୋଟେ ମିନିଟ୍ ହବ ମୁଁ ଟିକେ ଗୋଟେ ମିନିଟ୍ ଇଏ ଯେଉଁ ତୁମର ମେଟୁର ଡ୍ୟାମ୍ ନାହିଁ କି ଆକୁ ବି କୁହାଯାଏ ଷ୍ଟାନଲେ ଡ୍ୟାମ୍ ଷ୍ଟାନଲେ ଡ୍ୟାମ୍ STANLEY ଷ୍ଟାନଲେ ଡ୍ୟାମ୍ ବି କୁହାଯାଏ ତେଣୁ ତୁମେ ମାରିକି ଦେଖିଦେବ ଷ୍ଟାନଲେ ଡ୍ୟାମ୍ ସୋ ଭାଇଗାଇ ରିଭର ନେକ୍ସଟ ଇଟ୍ ପୁଡ଼୍ ବି ଭାଇଗାଇ ରିଭର ଏଭ୍ରିବଡି ଆୱାର ଅଫ୍ ଦ ଭାଇଗାଇ ରିଭର ହଁ ବହୁତ ନ୍ୟୁଜ୍ରେ ଅଛି ଭାଇଗାଇ ରିଭର ଭାଇଗାଇ ରିଭର ହଁ ସଦର୍ନ ମୋଷ୍ଟ river of india and also drains to the gulf of mannar so gulf of mannar tamaro jo south tamil nadu re dekha jibo tam manaka pakare jodi atlas achi so please go through the atlas so that you will have the look why gay is the longest ami dekhiwa hana kaveri delta pare ye tamaro asuchi kothu asuchi hana between kaveri and kanyakumari e majhe jauchi gulf of mannar ku dhyan se mane rakhibo gulf of mannar ku jauchi ଇଏ କାଡ଼ାବମ୍ ହିଲ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଇଏ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ୱେଷ୍ଟର୍ଣ୍ଣ ଘାଟରୁ ଅରିଜିନ୍ ହେଇକି ଆସୁଛି ଯେଉଁ ଆମର ଅଛି ଅଗସ୍ତ୍ୟମାଳୟା ଅଗସ୍ତ୍ୟମାଳୟା ଆଣ୍ଡ କାଡ଼ାବମ୍ ହିଲ୍ ଏଇ ରିଜନ୍ରୁ ଅରିଜିନ୍ ହେଇକି ଆସୁଛି ଓକେ ଇଟ୍ ପୁଡ୍ ବି ଟୁ ଦ ଇଷ୍ଟ ଫ୍ଲୋଇଂ ଆଣ୍ଡ ପାର୍କ ଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ବାଇ ଯଦି ଆମେ ଦେଖିବା ଦ ହି ୱେଷ୍ଟ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ପାର୍କ ଷ୍ଟ୍ରେଟ୍ ଆଣ୍ଡ ପାର୍କ ବେ ଅନ୍ ଦ ଇଷ୍ଟ ଇଷ୍ଟରେ ରହିବ ତାର ହେ ନା ଆଉ ୱେଷ୍ଟକୁ ଇଏ ଯାଉଛି ତ ରିଭର ଯଦି ମୁଁ ଡ୍ର କରିକି ଦେଖାଇ ଦେଉଛି ତୁମକୁ ଲେଟ୍ସ ସେ ଦିସ୍ ପୁଡ୍ ବି ଶ୍ରୀଲଙ୍କା ଦ ରିଭର ଇଜ୍ ଡ୍ରେନିଂ ହିୟର ଓକେ ଗଲ୍ଫ ଅଫ୍ ମନ୍ନାର ଏଇ ରିଜନ୍କୁ ଡ୍ରେନ୍ କରୁଛି ଏଇଠିକି ନୁହଁ ଏଇଠିକି କାବେରୀ କରିବ ବେ ବେଙ୍ଗଲକୁ ଓକେ ଇଟ୍ ୱୁଡ୍ ବି ତାମିଲନାଡ଼ୁରେ ଅଛି ଏଣ୍ଟାଲିନ୍ ତାମିଲନାଡ଼ୁ ପୁରା ପୁରା ତାମିଲନାଡ଼ୁରେ ଅଛି ରିସେଣ୍ଟଲି ନ୍ୟୁଜ୍ରେ ଏଇଥିପାଇଁ ଅଛି ଯେଉଁଠିକି ଭାଇଘାଇ ଏସ୍କାଭେସନ୍ ହେଉଛି ଏଇଠି କ'ଣ ମିଳିଛି ସଙ୍ଗମ ଅର୍ବାନାଇଜେସନ୍ ହେ ନା କୁହାଯାଏ ସାଉଥ୍ର ଅର୍ବାନ୍ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ ଦ ଆନ୍ସିଏଣ୍ଟ ସିଭିଲାଇଜେସନ୍ ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି ଯାହାକୁ ସଙ୍ଗମ ଏଜ୍ର ବୋଲି କୁହାଯାଉଛି ଯେମିତି ଇଣ୍ଡସ୍ ଭ୍ୟାଲି ତ ଏ ଭାଇଗାଇ ଯେଉଁ ଦ୍ୟାଟ୍ ଇଜ୍ କ'ଣ କୁହାଯାଏ ତାକୁ ମୋର ମନେ ପଡ଼ୁନି ସେ ଭିଲେଜ୍ ନାଁଟା କେଲାଡି କେଲାଡି ଏକ୍ସକାଭେସନ୍ କେଲାଡି କେଲାଡି ଏକ୍ସକାଭେସନ୍ କେଲାଡି ଗୋଟେ ଭିଲେଜ୍ ଯେଉଁଟାକି ଭାଇଗାଇ ରିଭର ବ୍ୟାଙ୍କରେ ଅଛି ଯାହାକୁ ଏବେ ଏସ୍କାଭେସନ୍ କରିବାରୁ ଆନ୍ସିଏଣ୍ଟ ସିଭିଲାଇଜେସନ୍ର ଗୋଟେ ଅର୍ବାନ୍ ସିଭିଲାଇଜେସନ୍ ମିଳିଛି ସେଥିପାଇଁ ଏ ରିଭର ନ୍ୟୁଜ୍ରେ ଅଛି ଯେଉଁ ଆନ୍ସିଏଣ୍ଟ ସିଭିଲାଇଜେସନ୍ ସେଇଟା ହେଲା ଅର୍ବାନ୍ ସିଭିଲାଇଜେସନ୍ ଥିଲା ଯାହାର ଏଜ୍ ହେଲା ସଙ୍ଗମ ସଙ୍ଗମ ଏଜ୍ର ବୋଲି ତାକୁ କୁହାଯାଏ ଦେନ୍ ପୋନିଆର ରିଭର ପୋନିଆର ରିଭର ନିଜ ନିଜ ମ୍ୟାପ୍ରେ ଦେଖେଇ ଦିଅ ଇଟ୍ ୱୁଡ୍ ବି ନର୍ଥ ଅଫ୍ ୟର୍ କାଭେରୀ ନର୍ଥ ଅଫ୍ ୟର୍ କାଭେରୀ ଫଟାଫଟ ଦେଖିଦିଅ ପ୍ଲିଜ୍ ମ୍ୟାପ୍ରେ ତୁମମାନେ ଦେଖିଦିଅ ସୋ ଇଫ୍ ସମ୍ବଡି ଇଜ୍ ନଟ୍ ଏବଲ୍ ଟୁ ଫାଉଣ୍ଡ ଦେନ୍ ଆଇ ୱିଲ୍ ଡ୍ର ଦ ମ୍ୟାପ୍ ଇଜ୍ ଇଟ୍ ଫାଇନ୍ ଟୁ ଅଲ୍ ଅଦରୱାଇଜ୍ ଆଇ ୱିଲ୍ ଡ୍ର ଦ ମ୍ୟାପ୍ ଲେଟ୍ ସେ ଆଇ ଆମ୍ ଡ୍ରଇଂ ଦ ମ୍ୟାପ୍ ଓଭର୍ ହିୟର୍ ହିୟର୍ ୱୁଡ୍ ବି ୟର୍ ଭାଇଗାଇ ଦେନ୍ କାଭେରୀ ଦେନ୍ ପୋନିଆର୍ ସ୍ମଲ୍ ୱାନ୍ ପୋନିଆର୍ ଓକେ ଦେନ୍ ପାଲାର ଦେନ୍ ବୁଡ଼ବି ପାଲାର ଦେନ୍ ପେନେରୁ
Is it fine? First verb vaigai, vai, sorry, vaigai, then kaveri, then poniyar, then palar, okay, then as well peneru. तमरो अटलास जो मन करो छी प्लीज गो थ्रू द मैप और मैप जो दियो छी मैप रे देखि दियो ठीक है तमने मिलि जवे सब छोट छोट रिवर जाम कहली मिलि जवे तुमको ओके सो पालार एंड पेनेरु दे आर इन आंध्र प्रदेश एंड ओके समस्त पाइलो प्लीज कह दियो ठीक है इज इट Everybody, Melilla? Yes, sir. Very good. ये देखो पाला रिवर, then पेनार रिवर भी मैं तुमको कह दी थी, बाकी जा रहे काली पढ़ी बा गोवा रो, गोवा और केरला जाओ ची तुमरो, काली पढ़ी भी गोवा केरला का ये सब सही जीवो काली रिवर सो पचारी भी, तो काली तुमरो जो रोला गोवा केरला रो रिवर पढ़ा हो, and ये जहाँ छोट छोट अच्छी अगर पढ़ी देवी आउ काली मोरी वर पचारी भी समझतो को जहाँ पढ़ाई ची है ना ओके तो ऐतिहासिक रहेगा तो मनो पे टास्क देन हमें वर्ल्ड मैपिंग स्टार्ट करीबा ओके सो आप रे हमें वर्ल्ड मैपिंग स्टार्ट करीबा वर्ल्ड मैपिंग पे एट लास्ट यू मस्ट हैव ओरिएंट ब्लैक स्वन अदरवाइज ऑक्सफोर्ड स्टूडेंट एट लास्ट ओके सो लेट्स हैव देयर अदरवाइज खोजी पाइबन से मुझे जानी है ना कहीं मुझे मैपिंग बहुत थर पढ़ी आज व्हाट हैपेंस देयर एक्जाक्टली है ना सो इंडिया मैपिंग तो पाई हो तुम बट वर्ल्ड इज सो मच ऑफ मैपिंग इज देयर वर्ल्ड मैपिंग आई एम वेरी स्ट्रॉन्ग आउट देयर एज वेल है ना मोर तो स्ट्रॉन्ग जोन एंड टू बी वेरी ऑनेस्ट दुनिया मैप मुझे मन रखी विदाउट स्लाइड मुझे दुनिया मैप पढ़ी देवी बुझे कि नहीं बट आज दिस इज what I would say virtual class so I need to go through the slide isn't it tanu tamuku kemti man rakhya padiba tame kahibo yaar mu kemti man rakhi chi mu kichhi karin ta pai effort simple mu map ku daily dekhe mu map ku daily dekhe eta kothi achi australia ra kothi mountain achi kothi river achi kon achi taku mu daily dekhe so dekhi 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 gradually semti mu sabu man rakhi dei chi so you have to do like that okay mu to tamuku to systematically padha hu chi na बुझ पड़ते नहीं सो होप यू गाइस विल गेट बेनिफिट ऑफ दैट हाउ वाज द सेशन एवरीबॉडी थैंक यू इज इट मतलब समस्त बुझी पारु छ ना जहां पड़ जेंते नहीं कि तो हेक्टिक लागो नहीं अंत तक इसे लागो नहीं थैंक यू ओके ठीक है ताले कल ही जहां रिवर रहला ऑडिट हो है ना तो तुमने रिविजन करदेव कल रिवर भी पचार देवी कल आउ किसी पढ़ावनी फिनिश हो जाए देन आम वर्ल्ड मैपिंग स्टार्ट करवा फ्रॉम नॉर्थ अमेरिका स्टार्ट करवा सो जदि के चाहिए नॉर्थ अमेरिका रिविजन यू कैन ऑल्सो गो थ्रू माय यूट्यूब चैनल एंड देयर यू कैन ऑल्सो हैव द एक्सेसिबिलिटी नॉर्थ अमेरिका साउथ अमेरिका मैपिंग ऑस्ट्रेलिया मैपिंग एवरीथिंग ऑल्सो देयर इन यूट्यूब डिटेल रही देख देख पार एंड आई विल ऑल्सो टेक क्लास हियर इटसेल्फ ओके So thank you all for your presence. Let's meet you tomorrow morning. Thank you. Thank you. Okay, this video I will send by evening. Okay.